हाँ ना दीपक, कुछ आप आके सभी खेलेंगे। लोगों का मेरे इस नए वीडियो पे स्वागत है। तो दोस्तों, मुझे एक प्रॉब्लम आ रही है। जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ गेम, तो मेरा साउंड दीपक आ नहीं रहा है इस वीडियो पे। तो इसके लिए मैं कुछ करता हूँ। अभी आप लोग मेरे मैच का आनंद लो। समझ जाओ क्या नाम है। बंदा बंदा। कहाँ बंदा? बगल से, बगल में आ जाओ, देखिए बगल में है। लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड। ये वाला है, क्या बोलते हैं, वेक्टर। हेल्थ भी नहीं। बोट है। दीपक हेल्थ है, बैंडेज। बोट पे जाना चाहिए था भाई। गिरा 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 जल्दी। Enemies ahead! आ रहे हैं। कुछ नहीं। आएगा तो क्लिक कर, क्लिक कर। नहीं है। फॉलो गिरा दिए हो, फॉलो गिरा दिए। ओ भाई भाई भाई, दो बंदा है जी। एक नॉक है। वो मेरे आगे ही है। Enemies ahead! बगल में तो दिया। बोट। बस बस बस, मार देगा। वो वही है। इस अरे रिवाइव कर रहे हैं। अरे रिवाइव काहे दे रहा बात है यार, जाना फट। मेरा पास हेल्थ नहीं है। टच कर, टच कर। Enemies ahead! बगल में एक है। ये बिल्डिंग पे वो नीचे ब्लू वाला दो गया। कॉकटेल फेंक दे। ना अरे नहीं। अब एक कुदका मारू ना उसको।
हम्म, कितना ही है। नहीं है। हाँ क्या हम एमओ है 5 का तेरे पास? अभी सोया हुआ है, उधर सोया हुआ हाँ है। राहुल ऊपर आ जल्दी, राहुल अंदर आ जल्दी आज ऊपर। राहुल उधर काहे जा रहा है भाई, बात सुन जल्दी टच कर। हेल्थ किट गिरा, ओम भाई के पास जा। नहीं है भाई हेल्थ का। जा जा ओम भाई के ले पास लो। जा, ओम भाई के पास जा तू। हम्म। ऑल डेड रहे पागल। अब ग्रोजर निकाल दीजिए ना। यहाँ ग्रोजर ले लीजिए ना। एसिड चाहिए दे, एसिड गिरल है। और नहीं। अरे बाबू रे, अरे मर गया भाई लोग। अरे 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 अरे, ठीक है ठीक है। बूस्ट मेरा भाई देख ना। तेल भी खत्म हो गया। अरे नहीं, यहाँ से यहाँ देख लिए ब्रिज ब्रिज ब्रिज। देखो ब्रिज। याद है इधर। अबे मेरा लैग हो गया। मेरे हाँ भी उधर नहीं चलता है सर में। आ गया। लेट हो जाएगा। लगाओ ना फिर भी अच्छा तो हवा ठीक भी है। तुम मैसेज कर ला लो। हाँ? डब्बा दिखा। क्या रेड चश्मा देगा? आ गया। ना कैमरा लेके हम फोटो खींचेंगे तो जाना लेके आओ। 80 रुपये एक फोटो। जाना लेके आओ। ठीक है। वो फोटो अच्छा अरे भाई करो तुम। कर जब यार तो ही बोल रहा है। ये लिखा है। हाँ, दिया। Very no। घुस जाइए ना आकर। रस कर दिए नो कुक है। ला बे तो ना बंद इस्तेमाल करेंगे। रात में होगा। तू तो गाड़ी तू रेड वाला। वाह खतरनाक। और 4 जन है। मैच जीतना है। तो मिला था। दिल्ली सूट है दोनों के पास। एडब्ल्यूएम है क्या? चारों बन रहे हैं। चले हम घर। क्या करेगा? बस वही लोग है। पता नहीं किस पर खत्म। डांस कर दीजिएगा थोड़ा।
कहाँ ब्रश कर दिया? मत जा, जोन बनने दो, रुक जाओ। जोन हट जा। अरे वही लोग का साइड बना, देखना वो वही लोग आएगा। नहीं बना, आएगा आएगा। तो डैमेज है। गाड़ी का टायर ले लीजिए। गाड़ी का टायर फ्यूज है गाड़ी का टायर ले। टायर खोल दो। ये तो नीचे जी पैर दिख रहा, देखिए देखिए। कुत्ता तरी मारता इतना मारिए कि जोश ये फिर भी नहीं है। वो देखिए हो गया। ओम भाई इसके ऊपर चल। वही लोग आएगा, वही लोग आएगा। वही तो इसके ऊपर अब चढ़ जाइए, ज्यादा बनना है। इधर अरे Enemies ahead! 7 कैमो खत्म। जोन में घुस गया उधर। आ जाइए, बदला लीजिए अपना। पीछे भी है आपका। बस लिपेटिए रिवाइव देगा जी। मार कर दो थोड़ा, हम भी देख लेते हैं। हाँ भाई, ये तो बीच में जी। चलो। चीप देना हमको गाड़ी। पता नहीं, हमको पता ही नहीं किधर है, तो बोल रहा था। जल्दी जल्दी। चिकन डिनर। इंतजार है तो 400